पिछले 25 सितंबर को जूनागढ़ के ए डिवीज़न पुलिस स्टेशन में एक आए थे जिन्होंने कंप्लेन जाहिर की थी कि कोई पीयूष पटेल करके है उन्होंने कंप्लेन को कॉल किया था और उन्होंने बोला था कि वो कार 24 से बोल रहा है तो कार चाहिए तो एक डॉक्टर की स्विफ्ट कार है वो कम पैसों में दिलवा देंगे तो इस तरह से बात करके कंप्लेनेंट के पास से दो लाख पच्चीस हजार रुपये उन्होंने ले लिए और उसके बाद उसने फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया तो जो कंप्लेन उनको लगा कि उनके साथ चीटिंग हुआ है तो उन्होंने पुलिस में एफ दर्ज करवाई उसके बाद ए डिवीज़न पी और उनकी टीम ने ह्यूमन और टेक्निकल सोर्सेस के जरिए जो एक्ूज़ था उसको महाराज से काफ़ी मेहनत करके दबोच लिया है उसके इंट्रोगेशन में उसका जो नाम है वो धवल पटेल है वो अलग अलग नाम से अलग अलग लोगों को कार सस्ते में दिला के ओ पे पहले सर्च कर लेता था कि कोई कार बिकने के लिए ओ पर है सेलिंग के लिए फिर वो ओनर का कांटेक्ट कर लेता था उसके बाद जो बायर है बायर कहीं से भी ढूंढ लेता था बायर को बोलता था कि कम पैसों में कार दिलवा दूंगा ओनर को बोल रहा था कि पैसे में ज़्यादा दिलवा दूंगा कार का तो उस तरह से करके वो बायर जो है उससे पैसे मंगवा के फोर फोन अपना स्विच ऑफ करके वो गायब हो जाता था अभी तक जो उसकी जो इंट्रोगेसन हुआ उसमें अभी तक ग्यारह ऑफेंसेस है जो अलग अलग जगह पे उसने जो किए थे वो दर्ज करवाए गए हैं और अभी ग्यारह है उसकी उसने कबूलात की है तकरीबन अभी इसी में इसी दौरान उसने 72 टू सेवनटी टू लैक्स के आसपास फ्रॉड किया है अलग अलग लोगों का और उसके खिलाफ इससे पहले भी बीस एफ दर्ज हो चुकी है ये जो है वो अलग अलग नाम बता के कहीं पे भी अर्पित पटेल हार्दिक पटेल संजय राजेंद्र ये अलग अलग नाम बता के लोगों को कार सस्ते में दिलाने का लालच दे उनके पैसे लेकर

કસ્ટમર એ કિંમત જે માગી છે એ કસ્ટમરનો પછી કોલ કરતો કે તમારી ગાડી માટે કોલ કરું કસ્ટમરે કહેલું બોલું અને તમારી ગાડી સવા ત્રણ લાખ રૂપિયામાં ચાલશે ત્યાર પછી હું ત્યાંના કોઈ બી લોકલ ડીલરનો સંપર્ક કરી લેતો અને એને ટૂંકમાં જે ડીલર કે વધુ ઓછા ભાવમાં ગાડી લેવા ફરતા હોય એમનો કોન્ટેક કરીને એમને કહેતો કે બે લાખમાં ગાડી લેવી છે તો એ કંઈક કિંમત નક્કી કરતા પછી બંને પાર્ટીને જોડે ભેગા કરતો ગાડી જોયા પછી હું ત્યાં એવું કહેતો કે ભાઈ તમે મને પેમેન્ટ મોકલી દો અને પેમેન્ટ આવી જાય પછી તમને ત્યાંથી ગાડીની ડિલેવરી મળશે જે તે પાર્ટીની કિંમતની ચર્ચા કરવું ના પડી દેતો કે પછી પેમેન્ટ અહીંયા મને મળી જાય તો હું ફોન ઓફ કરી દઉં